ओके दोस्तों, तो आज के इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास सैमसंग S25 5G स्मार्टफोन है और उसमें कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं आ रही है या फिर से आवाज़ नहीं जा रही है, तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर सेकेंड नंबर पर मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर सिम 1 और सिम 2 शो करेगा। जिस भी सिम पर कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं आ रही है या फिर से आवाज़ नहीं जा रही है, वो प्रॉब्लम है, उससे सेलेक्ट करिए। जैसे कि मेरे फ़ोन में सिम 1 पे ये प्रॉब्लम है, तो इस पर क्लिक करते हैं। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर में भी आपके फ़ोन में मोबाइल नेटवर्क करके भी ये ऑप्शन हो सकता है, तो इस पर क्लिक करिए। फिर ऑटो सेलेक्ट यहाँ पे आपको ऑन मिलेगा, तो इसे जो है वो ऑफ़ करिए। ऑफ़ करने के बाद थोड़े टाइम के लिए ये सर्चिंग लेगा। उसके बाद ऑटोमेटिकली हायर नेटवर्क पे ये सेलेक्ट हो जाएगा और आपने जो ऑटो सेलेक्ट को यहाँ पे ऑफ किया है ना, उसे जो है वो ऑन कर दीजिएगा। ये सारे सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा, तो आप यहाँ पे फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद कॉल लगाने पर आवाज़ भी जाने लगेगी, साथ ही साथ आवाज़ भी आने लगेगी।